सौर मंडल में मौजूद हर एक चीज से कैसी आवाजें आती हैं, आइए जानते हैं। नंबर 1 पर आता है प्लूटो और इसकी आवाज सुनो ये कैसी है। नंबर 2 पर आता है नेपच्यून और इसकी आवाज सुनो ये काफी डरावनी है। नंबर 3 पर आता है यूरेनस और इसकी आवाज में ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर बहुत तेज तूफान चल रहा हो। नंबर 4 पर आता है जुपिटर और इसकी आवाज यूरेनस के लगभग सेम ही है। नंबर 5 पर आता है सैटर्न। नंबर 6 पर आता है वीनस। नंबर 7 पर आता है मार्स। नंबर 8 पर आता है मरकरी। नंबर 9 पर आती है हमारी पृथ्वी। नंबर 10 पर आता है हमारा सन।